थंडा ज्वर और कफ पाई हरियाणा रे मेड इन फार्मास्यूटिकल तरफ प्रस्तुत 4टी कफ सिरप व्यवहार न करने को सतर्क कराइला WHO। यह सिरप पी गाम्बिया रे 66 शिशुंकर मृत्यु पर भारत समेत सबु देश को सतर्कता जारी करिछि WHO। लैबोरेटरी रे एही सिरप परीक्षा पर आवश्यकता ठारू अधिक परिमाण अल्कोहल मात्रा थिबा स्पष्ट होइछि। यह किडनी को प्रभावित करुछि एवं व्यवहार न करने को एडवाइजरी जारी करिछि WHO। विश्व स्वास्थ्य संगठन एडवाइजरी पर एनी तदंत प्रक्रिया आरंभ करिछि सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन बा CDSCO।